हाँ जी, हाँ जी, कुछ नहीं। इधर आ आराम से, ये सारा चक के उधर रख दे। आओ, रस्सी अपना है। महेंद्र भाई, क्या कर रहे हो आप? यहाँ पे वेल्डिंग का काम हो रहा है। महेंद्र भाई जोर शोर से वेल्डिंग कर रहे हैं। किसको? अच्छा। ये आरी से काटा जाता है? अच्छा। ये क्या है तो मालूम कंक्रीट है वो तो वही है, पता नहीं क्या है सीमेंट की क्या है, राख की कोई पता ही नहीं। ये कंक्रीट तो है ही नहीं इसमें। है पर है ही कच्चा काम। कच्चा काम है। पक्का तो है ही नहीं है। यार हमारा ऊपर काम खराब है यार, काम तो खराब हो ही जाएगा। ये कुछ ये है ना, जो वेल्ड का हमारे पास ना मास्क है ना कुछ नहीं, तो ये मुंह में लगा के रखता। अच्छा। ये वेल्ड वाला तो पास ही बड़ा बेकार आता है। गोई का काम करेगा ना ये पास। भाई मजा आएगा फिर। कर भी है। मार दे पटाखा अंदर जाएगा सारी। नहीं नहीं, ये तेरे को ही पड़ेगी खाने के लिए। मेरे को डिलीवर कराओ। आप खड़े कहाँ पे हैं भाई? ये क्या है? ये है भाई अंदर असली बंदे, खतरों के खिलाड़ी। असली बंदे, नकली बंदे। ये जा रही है इनके पास गन, ड्रिल मशीन। ये यार, यहाँ पे एक समस्या है। समस्या का नाम है ये मक्खी। ये मक्खी है।
बबलू क्या ढूंढ रहा है वहाँ? क्या इलाज करना चाहिए? लो फिर वहाँ जा तो करे। अभी आगे वाला इसका नंबर है ना? आगे वेल्ड किया है नहीं है। तो फिर क्यों काटना? फंसेगा उसमें हैं? नहीं बचेगा। मैं तो भाई चादर चुदर में ना छेद कर दी, वहाँ बचा के रखी जरा। अब ऊपर चढ़ो, ऊपर ये सब आ गया, आ गया वो। वहाँ पे काटा यार। हम तो रे यार देखो ना मिल भाई। क्या तोड़ दिया? यार बताइए कद चश्मा हम तो नहीं है। अच्छा, ये पड़ गया खाते में फिर। हाँ हम कहाँ तोड़ा चीज है हमारा खत्म हो जाएगा यार। तू मेहनत कर यार, तू सुधर जाएगा। ओए दारू पी रहा है? नहीं ये पानी है यार। जाएगा
बाहर और सामान नहीं क्या है वो तो सबके साथ में होता है। उसको